हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल PRSNS। आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि अगर आप लोगों के गले में ऐसे होता रहता है, यानी कि खिचखिच जैसा कुछ लगा रहता है, तब आपको क्या करना है। देखिए, कल मैंने एक्यूप्रेशर पॉइंट बताया था, लेकिन कुछ एक क्वेरीज हैं जो मैं आपको क्लैरिफाई कर देती हूँ। देखिए, जो आपका ये गला है, यहाँ पर ये एक वी टाइप से एक पिट बनता है, ठीक है। यहाँ पर वी टाइप से आप खुद हाथ लगा के देखेंगे तो यहाँ पर एक पिट बनता है। यहाँ आप इसको ऐसे उंगली से ऐसे टच करेंगे तो यहाँ एक पिट दिखाई देगा आपको, और फिर इस पिट में आपको क्या होगा कि एक वी टाइप से बना हुआ दिखाई देगा, ठीक है, वी टाइप से। तो आप इस उंगली को अंदर की साइड ना करके इस यहाँ पर पिट में नीचे की साइड धकेलेंगे, ऐसे नीचे की साइड हल्के से प्रेस करेंगे, नीचे की साइड, ठीक है। तो कितनी देर, देखिए मैंने पिट ढूंढा, उसको ऐसे किया। अब इसको 20 बार काउंट करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20, और फिर इसे छोड़ देंगे। छोड़ दिया। अब आप क्या करेंगे, फिर से वही पिट वही वैसे ही प्रेस करेंगे और 20 तक काउंट करेंगे। 2 ही बार करना है दिन में। आप 3 से 4 बार, 5 से 6 बार, कितनी बार भी कर सकते हैं। और दूसरी चीज, इससे आपकी की प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी, ठीक है। अब दूसरी चीज मैं आपको बता देती हूँ कि ये जो होता है आपको, ये बलगम अंदर जमा हो जाती है, जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम हो जाती है। तो उसके लिए आप नमक के गरारे कर सकते हैं। नमक थोड़ा सा ज्यादा मात्रा में लीजिएगा, जिससे कि कफ बाहर आ जाए। या फिर जोशीना सिरप, ये मार्केट से आपको एक सिरप है, इजीली मिल जाएगा, सिर्फ खांसी के लिए ही है। आप क्या करेंगे, 2 ढक्कन सिरप ऐसे ही पी लेंगे बिना पानी मिलाए, कभी भी दिन में, खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद, रात को, जब आपको प्रॉब्लम हो रही है। बाकी ये 3 बार लेनी है, खाना खाने के बाद ही लेनी है। लेकिन अगर प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है तो आप इसको 4 से 5 बार भी ले सकते हैं। इससे आपकी खांसी खत्म हो जाएगी। साथ ही आपको जो मलगम जमा है छाती में और की प्रॉब्लम हो रही है, वो भी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। अब मैं आपको ये बता देती हूँ कि यदि आप लोगों को सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, तब अपने लंग्स को एक्टिवेट कैसे करेंगे, जिससे कि आपको ऐसा फील ना हो कि आपके शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो गई है। आपके शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो गई है। अब आपको करना क्या है, देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इस तरह से आप अपनी खांसी को और इस तरह की प्रॉब्लम को खत्म कर सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर।